नमस्कार दोस्तों, राइजिंग यू में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक ऐसी होम रेमेडी बनाने जा रहे हैं जो आपको सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, सर दर्द, बंद नाक से राहत दिलाएगी। इसे आप जोड़ों के दर्द के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और भाप लेते समय 1 या 2 ड्रॉप आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आइए दोस्तों, हम देखते हैं हम इसे कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले हम लेंगे कपूर। ये खड़ा कपूर है, ये बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसे लोग देसी कपूर भी कहते हैं। इस रेमेडी का दूसरा इंग्रेडिएंट है पेपरमिंट। इसे कई लोग ठंडाई के नाम से भी जानते हैं और कई लोग इसे आसमान तारा भी कहते हैं। इसे हमने पैकेट में इसलिए रखा है क्योंकि ये बहुत जल्दी उड़ जाता है और इसको बनने के बाद रखने के लिए एक बॉटल की आवश्यकता होगी। इस बॉटल को मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। जिस तरह हम इसेंशियल ऑयल्स को डार्क कलर की ग्लास बॉटल में स्टोर करते हैं, वैसे ही हम इसे भी डार्क कलर की ग्लास बॉटल में स्टोर करेंगे। अगर आपके पास ऐसी बॉटल ना हो तो आप कांच की सिंपल बॉटल भी ले सकते हैं, पर वो एयर टाइट होनी चाहिए। आइए दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं हमारी रेमेडी के लिए। पहले हम इस खड़े कपूर को थोड़ा सा बारीक कर लेंगे। ये रेमेडी बहुत ही उपयोगी है। इससे कफ, बंद नाक तुरंत ही ठीक हो जाता है। इसे मैं अपने पूरे परिवार के लिए इस्तेमाल करती हूँ, ख़ास तौर पे अपनी 2 साल की बेटी के लिए। मैं इसे काफ़ी सालों से इस्तेमाल कर रही हूँ और ये छोटे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। इससे कफ जमता नहीं है और सर्दी जल्दी दूर हो जाती है। तो देखिए दोस्तों, ये अच्छे से मैंने बारीक कर लिया है। अब हम पेपरमिंट लेंगे। तो दोस्तों, हमें कपूर और पेपरमिंट दोनों बराबर मात्रा में लेना है। हम इसे भी थोड़ा सा बारीक कर लेंगे। आप पेपरमिंट तभी निकालें जब आपको इसका इस्तेमाल करना हो, क्योंकि ये बहुत जल्दी उड़ जाता है। हमारे दोनों इंग्रेडिएंट्स तैयार हैं। अब हम इसे बॉटल में डालेंगे। सबसे पहले बॉटल को ओपन कर लीजिए। इसमें थोड़ा थोड़ा कपूर डालिए। अब हमने इससे कपूर भर लिया है। अब हम इसमें पेपरमिंट डालेंगे। या आप अपने बॉडी पेन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार का बॉडी पेन है तो आप वहाँ पे भी इसे लगा सकते हैं। हमने इसे भी बॉटल में भर लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाएंगे और इसको शेक करेंगे। आपको इसे तब तक हिलाना है जब तक कि ये लिक्विड फॉर्म ना बन जाए। ये देख रहे हैं दोस्तों, ये कैसा लिक्विड फॉर्म बन रहा है। ये हमारी होम रेमेडी तैयार हो चुकी है। हम इसे सर्दी, सर दर्द, ज़ुकाम, खांसी, बंद नाक के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे बच्चों को आप रात में थोड़ा सा चेस्ट पे और थोड़ा सा बैक पे आप लगा के सुला दीजिए। सुबह तक उन्हें बहुत राहत मिलेगी। इसे हम भाप में 1 या 2 ड्रॉप डाल के भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे एड़ियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको ये रेमेडी कैसी लगी दोस्तों, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमारे राइजिंग यू चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।